हेलो दोस्तों, क्या आपको लगातार खांसी हो रही है? खांसी के साथ नाक बहना, छींक आना, गला खराश भी होती है और रात में खांसी की वजह से नींद खराब हो जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एस्कॉरिल डी प्लस सिरप के बारे में। बने रहना इस वीडियो में, आखिरी तक पूरी जानकारी देंगे। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मेडिसिन नॉलेज। अब बात करते हैं एस्कॉरिल डी प्लस क्या है। एस्कॉरिल डी प्लस सिरप ये मेनली ड्राई कफ और एलर्जी वाली खांसी के लिए यूज होता है। ये एक शुगर फ्री सिरप है, इसलिए डायबिटिक पेशेंट के लिए भी सूटेबल है। अब बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन की। एस्कॉरिल डी प्लस सिरप में 3 मेनली मेडिसिन होती है। पहला डेस्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, ये खांसी को कंट्रोल करता है। दूसरा फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, ये नाक बंद होना और छाती में जमाव को कम करता है। तीसरा क्लोरफेनिरामाइन मेलेट, ये एलर्जी, छींक आना, नाक बहना को कम करता है। अब बात करते हैं इसके यूजेस और फायदे। सूखी खांसी, एलर्जी वाली खांसी, थोराइड इरिटेशन यानी कि गले में परेशानी, ठंडी के साथ होने वाली खांसी, रात में सोने के टाइम खांसी, नाक बंद होना और छींक आना। ये सिरप बलगम वाली खांसी में यूज नहीं होता। अब बात करते हैं इसके डोज की। बड़ों के लिए 5 ml दिन में 2 से 3 बार। बच्चों को डॉक्टर की सलाह से दें और हमेशा मेजरिंग कप का यूज़ करें और इसको खाना खाने के बाद लेना बेहतर होता है। रात में लेने से खांसी कंट्रोल होती है। यूज़ करने से पहले बोतल को अच्छी तरह से शेक कर ले। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। कुछ लोगों में साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे नींद आना, चक्कर आना, मुंह सूखना और उल्टी होना। अगर इनमें से साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हो तो डॉक्टर से तुरंत मिले। अब बात करते हैं किन लोगों को सावधानी रखनी चाहिए। अल्कोहल के साथ ना ले, ड्राइविंग या मशीन ऑपरेट ना करें, यानी कि गाड़ी चलाते समय और कोई मशीन चलाते समय यूज़ ना करें। प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग महिला डॉक्टर से पूछ कर ही यूज़ करें। हाई बीपी और हार्ट प्रॉब्लम पेशेंट वाले डॉक्टर से पूछ कर ही यूज़ करें। अब बात करते हैं ज़रूरी सूचना। ये सिरप प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, सिर्फ डॉक्टर की सलाह से ही लें। ज़्यादा मात्रा लेने में नुकसान पहुंच सकता है और बच्चों की पहुंच से दूर रखें। उम्मीद है हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक पर।